क्या आप अपनी डेली लॉन्ड्री के लिए एक स्मार्ट और एफिशिएंट वॉशिंग मशीन ढूंढ रहे हैं? आज हम 8 केजी कैपेसिटी वाली बॉश फ्रंट लोड वॉशिंग मशीन का डिटेल्ड रिव्यू करेंगे। ये अप्लायंस शानदार डिजाइन, बेहतरीन क्लीनिंग परफॉर्मेंस और एडवांस्ड सेफ्टी फीचर्स के साथ आता है। फीचर्स की बात करने से पहले अगर आप इसको खरीदना चाहते हैं तो आप डिस्क्रिप्शन में दिए हुए लिंक से खरीद सकते हैं या फर्स्ट कमेंट में दिए हुए लिंक से भी खरीद सकते हैं। यहाँ पर आपको सबसे सस्ते रेट में भी मिलेगा। प्रीमियम डिजाइन एंड एडवांस्ड LED कंट्रोल्स। ये वॉशिंग मशीन एक शानदार ग्राफाइट ब्लैक फिनिश और स्लीक प्रीमियम डिजाइन के साथ आती है, जो मॉडर्न होम डेकोर के लिए एकदम परफेक्ट चॉइस है। इसके वाइड फ्रंट लोड डोर से कपड़ों को लोड करना बेहद आसान है। इसके एडवांस्ड इलेक्ट्रॉनिक पैनल में एक ब्राइट LED डिस्प्ले और यूजर फ्रेंडली टच कंट्रोल्स दिए गए हैं, जहां से आप आसानी से कॉटन, वुल या डेलिकेट जैसे वॉश प्रोग्राम्स सिलेक्ट कर सकते हैं। बेहतरीन स्पीड परफेक्ट टेक्नोलॉजी वॉशिंग टाइम को 65% तक कम करती है, जिससे फास्ट क्लीनिंग मिलती है। स्टेनलेस स्टील ड्रम एंड एंटी वाइब्रेशन पैनल्स। कपड़ों की शानदार केयर और सेफ्टी के लिए इसके अंदर एक हाईली ड्यूरेबल स्टेनलेस स्टील ड्रम दिया गया है। इसका बेहतरीन डिजाइन आपके डेलिकेट फैब्रिक्स को डैमेज से पूरी तरह बचाता है और कपड़ों में पड़ने वाले रिंकल्स को भी 50% तक कम करता है। इसके बाहरी हिस्से पर खास एंटी वाइब्रेशन साइड पैनल्स लगाए गए हैं, जो हाई स्पीड स्पिनिंग के दौरान मशीन को मैक्सिमम स्टेबिलिटी प्रदान करते हैं। ये पैनल्स और इको साइलेंस ड्राइव मोटर मिलकर नॉइज लेवल को बेहद कम रखते हैं, जिससे आपको टेंशन फ्री और क्वाइट ऑपरेशन मिलता है। अगर आप इसको खरीदना चाहते हैं तो आप डिस्क्रिप्शन में दिए हुए लिंक से खरीद सकते हैं या फर्स्ट कमेंट में दिए हुए लिंक से भी खरीद सकते हैं। यहाँ पर आपको सबसे सस्ते रेट में भी मिलेगा। अगर वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑन करें। थैंक यू।